बीमारी से बचने के लिए हम दवा का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जरा सोचिए अगर दवा ही बीमारी का कारण बन जाए तो आप क्या करोगे। जी हाँ दोस्तों, एमपी में कोल्ड्रिफ कफ सिरप वाले जो मामले से 20 से अधिक बच्चों की मौत के बाद ग्वालियर के एक सरकारी अस्पताल में एक एंटीबायोटिक सिरप में कीड़े मिलने का मामला सामने आया है। इसके बाद सिविल सर्जन डॉक्टर आर.के. शर्मा ने मामले की गंभीरता को देखते हुए एजिथ्रोमाइसिन सिरप के विवरण पर तत्काल प्रभाव से रोक लगाने का निर्देश दिया है। मतलब आपसे सिर्फ इतना ही कह पाऊंगा कि अब जहां तक हो सके दवाइयों का कम इस्तेमाल करें, बहुत ज्यादा जरूरत न होने पर इस्तेमाल न करें। आपके हिसाब से इसके लिए जिम्मेदार कौन है, कमेंट में जरूर बताएं।